जल रही है चिता, सांसों में है धुआं, फिर भी आसमान में है जगी। भोर होगी क्या कभी यहाँ, पूछती यही ये बेड़ियां। देख तो कौन है प्रमोद राज, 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 प्रमोद राज। कौन है ये प्रमोद राज, प्रमोद नाम तो राज, आपने सुना ही प्रमोद होगा। राज, प्रमोद राज, प्रमोद राज। खुश हुआ। तू है कौन है? लोग बोलते हैं कि मेरी आवाज सुनना ही गुनाह है। क्या तुम बेकार में अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। मैं कह चुका हूं। तुझे दौड़ा दौड़ा के मारूंगा साले साले। तू अपने साथ 10, 20, 100, 200 जितने मर्जी बंडल लेकर के आ, बंडल लेकर के आ। सिर्फ 4 को मैं छोड़ूंगा, बाकी सबको ऊपर पहुंचा दूंगा, ऊपर पहुंचा दूंगा, ऊपर पहुंचा दूंगा। और वो 4 सिर्फ इसलिए छोड़ूंगा ताकि वो तेरी अर्थी को काट ना दे।